So if you know how to design something, you are the best person in this world. Okay, so not take much of your time and welcome again, sir. The session will be interactive mode and that will be not monologue, it will be dialogue. Kuch main kahun, kuch aap kaho, tab baat aage badhegi. Right? So we are starting with the 3H model. 3H is learning model, which is transformative in nature, sustainable for sustainable education and for experiential learning. All the things. This is the education day which is being tributed to Maulana Abdul Kalam. He was education minister of India from 1947 to 1958. He was a self-learner. He didn't gone to school. Formal education Maulana Abdul Kalam didn't take. He learned through self-paced learning. खुद से वो सीखे हैं फ्रॉम द लाइफ एक्सपीरियंसेस. सो आई वॉज टॉकिंग अबाउट 3H मॉडल. द क्यूरिकुलम विच वी आर टीचिंग एंड यू आर स्टडिंग इन इंडियन एजुकेशन सिस्टम, इट इज बेस्ड अपॉन 3 डोमेन्स. नंबर 1 डोमेन इज कॉग्निटिव, कॉग्निशन. यू कैन राइट सी मीन्स कॉग्निशन. कॉग्निशन इज कंसर्न्ड विद थिंकिंग एबिलिटीज. We teachers want that you should be thoughtful, you should become thoughtful. Thinking process should be there inside you. Giving education is not the moral responsibility of the teacher. We are stimulating you, stimulating the students to think, to do things at yourself. You should be application oriented. C is cognition. Cognition is linked with the head. C. You can write C, cognition, and parallel you can write head. It is concerned with the head. Cognition, head. Then another domain is A. A means affection. Affection is how much emotional, how much, what kind of mood you have, how much feelings you have, what kind of attitude you have. That is cognitive domain. So first is cognition, second is affection. Affection is the kind of feelings, emotions you take decisions, the attitudes. Then that is heart. With heart you are doing the things, with emotions you are doing the things. When you had learned from teachers the basic knowledge teacher has given to you, you have understood the concept, then this is your duty to think critically. You are the decision maker for yourself. You should be creative enough. Creation will come from your end. Teacher can give you the basic knowledge, communication, that you will develop for yourself, by yourself. Then with collaborative approach, you can do excel in your life. Third domain is hand. Hand is something to do. That is psychomotor domain. Psychomotor is what you do after gaining knowledge. Then you decide with your heart, you do the things with your body movements. What type of things you do? You do you prepare some kind of prototypes. You apply your knowledge, you do practicals, and you prepare project works. You do assignments. Some models, engineering models, you also design. So designing is also very much important. When we come to this model, what is this? What you are seeing? This is, what is this? This is a bridge. So this bridge is in USA. Cholatica Bridge is in USA. It was being constructed in 1996 by Japanese people. Then in 1997 hurricane came. With that storm, this water has shifted from here to here. Earlier water was flowing under this bridge. This was the bridge.
and with hurricane, with storms, heavy rain was there. This bridge remains as such, and water started flowing at this side. Clear? This is the kind of education system we have. It means where we are standing, the significant changes are taking place in with respect to technological interventions. Strategic developments are going on. Entire world is changing. So there is a need to change an education system with the collaboration of students who are the stakeholders. So there is a need to work upon this by teachers as well as in collaboration with the students. Otherwise, bridge yahi rahega aur pani udhar se chalta rahega. We are here. So we have to think in a different way. Modern thinking is required. That's why we study the design thinking approach. And it is very much important from traditional thinking approach. Parameters of learning, we will see. Learning depends upon whenever CCPD or personality development people approaches you, then what they told you, what they tell you, that you should listen or communicate, you should speak out, you should speak. Every communication teacher will tell you to speak out. So, but we give less concentration upon reading and listening. Whenever your reading is good, you are a good reader. Any kind of biographies you should read, the motivational books you can read beyond your academics. We don't have reading habits. It should be there. If you are a good reader, then you will be good speaker. Number two, if you are listening properly to lectures, teachers' lectures or some academic videos, it means you are enhancing your input. Your input is increasing, then ultimately what will be the output? Speaking and writing. Where we are lacking? We are lacking in reading. How many students have issued library books? How many people know 7 subject textbooks names? Anyone can tell, sir, ye subject hai, ye subjects hai, and this is the list of textbooks or reference books. Kisi ko pata hai? Subject kaun sa hai aur uski reference books kaun si hai? So this is a weakness. अगर 7 पता है बताइए, 7 सब्जेक्ट्स, 7 बुक्स वो नहीं है तो आप क्या कर रहे हो? यू आर जस्ट डूइंग फॉर्मेलिटी इन रीडिंग इन स्टडिंग इन दिस कॉलेज. सो देर इज अ नीड टू इंट्रोस्पेक्ट. सो माई कंसर्न इज दिस पैरामीटर्स ऑफ लर्निंग. व्हाट विल बी देयर लॉर्ड एलिस, हाउ यू विल लर्न द थिंग्स? Number one, through listening. Do you listen good songs? Yes. Or you hear songs? You hear songs or listen songs? You listen songs and you hear lectures. Agar aap listening, jo lectures hain teachers ke, wo listen karna shuru kar do. Then you can absorb the information. You become just like sponge, absorb all the positive things from your teachers, from your peers, from your elders. It means you are grabbing the information. You should listen to the lectures. How learning can take place? Number two, observation. You should be good observer. Don't speak too much. Be patient. Have a patience and be a good observer. Watch. I give one message to you. I work upon ITC. ITC is ITC kya hai? ITC ka name pata hai kya hai? ITC ki full form kya hai? Indian
आप बोले क्या चौरंगी रोड कहाँ की है कंपनी, कैलकटा, इनके सिगरेट के ब्रांड्स आते हैं गोल्ड फ्लेक, विल्स, नेवी कट एंड ITC आटा, ITC अदर प्रोडक्ट्स गारमेंट्स में भी आ गए, हम उसकी बात नहीं कर रहे। थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग दिस इन्फॉर्मेशन। ITC, दिस इज माई थ्योरी, आई मीन्स इग्नोर, इग्नोर, यू आर वर्किंग अपॉन ए प्रोजेक्ट, यू आर स्टडिंग, मैनी पीपल विल कंडेम यू, यू आर डूइंग सम, सपोज यू आर प्लेइंग क्रिकेट, मैनी पीपल आर कंडेमिंग यू दैट आपसे नहीं हो पाएगा, यू कॉन्ट डू, सो यू शुड इग्नोर ऑल द नेगेटिविटीज, यू डोंट गिव कंसंट्रेशन अपॉन द नेसेयर्स हु आर नेगेटिव पीपल, आई मीन्स इग्नोर। टी मीन्स यू एनहांस योर टॉलरेबिलिटी, बर्दाश्त करने की आदत डालो, बिकम मोर एंड मोर टॉलरेबल, एनहांस योर टॉलरेंस, बर्दाश्त करना सीखो, सुनना सीखो। सी, सी इज कन्फ्रंटेशन, आफ्टर इग्नोरिंग, आफ्टर टॉलरेंस यू शुड कन्फ्रंट, कन्फ्रंट मीन्स यू परफॉर्म, आप करके दिखाओ, यू शो, यू नो टू थ्री डेज बैक मैक्सवेल इनिंग्स कितने थे स्कोर, 201 एंड फ्रॉम 157 बॉल्स, 157 बॉल्स, 120, 138 बॉल्स, 138 बॉल्स में 201 उन्होंने बनाए, ठीक है, ही हैड इग्नोर्ड, उन्होंने वो स्ट्रेचर पे ले जाते हैं आपको, वो ऐसे ऐसे करके भाग रहा है, सिंगल सिंगल नहीं ले पा रहा है ना, सिंगल भी ले लिए थे उसने, या सिक्सर ही थे सारे, 10 सिक्सर्स, 4 कितने, 21 फोर्स, 24 फोर्स, 10 सिक्सर्स, 10 सिक्सेस, देखिए उन्होंने इग्नोर किया, बर्दाश्त की पेन, पेन बर्दाश्त की, ठीक है, स्प्रेन भी हो गया लेग्स में, स्ट्रेचर पे ले जाने की नौबत आ गई, एंड ही इज परफॉर्मिंग कंसिस्टेंटली, ही हैड इग्नोर्ड, ही हैड टॉलरेटेड एंड देन ही हैड कन्फ्रंटेड, फिर देखो कैसे चौके छक्के लगाए, एंड ही बिकम द विनर, जब स्कोर 90 for 7 था, 91 for 7 इतना था, देखो कैसे विन किया, ITC मॉडल, तो सुनो मत किसी की, करो मन की, एंड टेक योर डिसीजन विद योर कॉन्शियसनेस, विद योर कॉन्शियस माइंड, जागरूक मन से डिसीजन लो आप, राइट, यू नो बेटर दैट स्मोकिंग इज बैड, यू नो दैट ड्रिंकिंग इज बैड, बुरी संगत बुरी है, यू नो, बट यू टेक डिसीजंस बाय द इन्फ्लुएंस ऑफ योर फ्रेंड्स, दैट इज नॉट गुड फॉर यू, इट मीन्स आपका कोई स्टैंड ही नहीं है, आपकी दोस्ती इसीलिए है अपने दोस्त के साथ कि वो स्मोकिंग करता है, नहीं, सो वी शुड इग्नोर, टॉलरेट एंड कन्फ्रंट, दिखा दो करके, क्लियर, सो गिव क्लैपिंग फॉर योर सेल्फ, देन लास्ट इज रीडिंग, इफ योर रीडिंग इज स्ट्रांग देन यू आर एब्जॉर्बिंग द इंफॉर्मेशन, लास्ट डायलॉग, डायलॉग इज दैट वी लर्न, आई हैव कम हियर टू लर्न फ्रॉम यू, सो देयर शुड बी डायलॉग, बातचीत चले मेरी और आपकी, देयर शुड नॉट बी मोनोलॉग, सो वन स्टोरी आई एम शेयरिंग विद यू, विद हीर रांझा स्टोरी, लास्ट टाइम आई हैड डिस्कस्ड, तो आपको बताता हूं मैं, हीर रांझा की स्टोरी है, वन सिचुएशन दैट थिंकिंग पैटर्न बेस्ड, एक हीर रांझा की स्टोरी है, हीर रांझा कौन है, लवर्स, ओके, सो हीर रांझा स्टोरी इज देयर इन मुंबई, 22 माला बिल्डिंग इज देयर, 22 मंजिला बिल्डिंग है बॉम्बे में, जुहू में, और उस बिल्डिंग के टॉप 22वीं मंजिल के ऊपर विंडो ओपन है, एक टेबल रखा हुआ है,
सिचुएशन है जैसे क्राइम पेट्रोल में सिचुएशन होती है, और विंडो ओपन है, कूल ब्रीज, ठंडी हवा समंदर से आ रही है अंदर. वन टेबल इज देयर एंड बिसाइड्स द टेबल वाटर इज स्पिल्ड एंड मिरर इज देयर, कांच बिखरा पड़ा है टूटा हुआ नीचे, और हीर रांझा की डेथ हो चुकी है. एंड हु किल्ड हीर रांझा, किसने मारा, हु किल्ड, कैसे मरे हीर रांझा, एनी वन कैन टेल. पानी, पानी में जहर था, रॉन्ग आंसर. नेक्स्ट, यस, रेज योर हैंड एंड टेल, आपको पता नहीं, ठीक है, दो, यस, हु किल्ड, हु किल्ड, आत्महत्या की, आत्महत्या की, यू आर रॉन्ग. थर्ड, यस, फोर्थ, यस, विंडो ओपन है, दरवाजा ऐसे बंद है, लकड़ का टेबल है, कांच बिखरा हुआ है, हीर रांझा मरे पड़े हैं, पानी बिखरा हुआ है, कांच बिखरा हुआ है, खिड़की से आए होंगे कातिल, रॉन्ग, यस, ठंड से मर गए, बॉम्बे में ठंड नहीं होती, वहाँ पसीना आता है, परस्पिरेशन, रॉन्ग आंसर, यस, यस, नॉर्मल एक ही हो सकते हैं, दूसरे के नहीं, दोनों एक दूसरे को इमोशनल हो गए फिर मर गए, हार्ट अटैक आ गया, रॉन्ग, यस, यस सर, आमने सामने लड़ाई हो गई फिर मर गए, नो, किसी ने रूम में आके मार दिया, रॉन्ग, आपस में लड़के मर गए, हाँ जी, एक बोला किसी ने प्यार में धोखा दे दिया इसलिए मर गए, हीर रांझा, फूड पॉइजनिंग, रॉन्ग आंसर, ऑल आंसर्स आर रॉन्ग. All answers are wrong. बाहर से गोली मारी, नो, जहर खा लिया, रॉन्ग, पानी, पानी गिरा पड़ा था, यस, कांच बिखरा हुआ था, टेबल था लकड़ का, कांच, कांच लग गया के मार दिया एक दूसरे को, एक को कांच लग गया, यस, कान से नस काट ली, वो कह दी शायद, ओके, हाँ जी, डिफरेंट व्यूज, डिफरेंट परसेप्शंस, द रिएक्शंस आर फ्रॉम द परसेप्शंस, यस, हाँ जी, बोलिए हाथ खड़ा करके, ऐसे रेज योर हैंड, ऑल रेज योर हैंड्स, ऐसे रेज हैंड कर सकते हो, रेज योर हैंड्स, रेज योर हैंड्स, रेज योर हैंड्स, हम हार गए सर. यस, कोई हिंट चाहिए? ओके, आप हार गए इसलिए हिंट दे रहा हूं मैं. हिंट, कितने हिंट दे दिए पहले? ओके, हिंट इज देयर दैट हीर एंड रांझा वर नॉट ह्यूमंस. हीर एंड रांझा वर नॉट ह्यूमंस, अब बताइए. अब दोबारा बोलता हूं मैं, विंडो, हाँ जी, कबूतर होंगे, रॉन्ग, हाँ जी, वेरी गुड, क्लैप कीजिए उनके लिए, फिश, लिसन, वी, ही इज राइट, फिश, आफ्टर गिविंग हिंट ही हैड आंसर्ड, राइट, सुनिए, व्हाई वी आर डूइंग दिस, बिकॉज वी आर इन द प्रोसेस ऑफ थिंकिंग वर्टिकली, सिंगल डायरेक्शन में हम सोचते हैं, सिंगल डायरेक्शन, वी आर नॉट थिंकिंग इन हॉरिजेंटल वे. डिजाइन थिंकिंग विल टीच यू इन थिंकिंग हॉरिजेंटल वे, डिफरेंट, वन प्रॉब्लम इज देयर, इफ देयर इज अ प्रॉब्लम यू शुड थिंक हॉरिजेंटली, हॉरिजेंटली व्हेन यू विल थिंक देन यू हैव विल हैव अल्टरनेट सॉल्यूशंस, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 सॉल्यूशंस, देन हॉरिजेंटली थिंकिंग यू will do, then different alternate solutions you will devise, you will innovate, but हमारी thinking pattern है single system के ऊपर, because why we are thinking on
single pattern on traditional thinking because we didn't know the new thinking patterns. वही पुरानी सोच है. आप बोलते नहीं अपने पेरेंट्स को वही पुरानी दकियानूसी सोच है आपकी. अब मॉडर्न जमाना चेंज हो गया, आपकी भी थिंकिंग वही ट्रेडिशनल है. यू आर नॉट थिंकिंग इन अ डिफरेंट डाइवर्जेंट वे. यू शुड थिंक इन अ डिफरेंट वे. दैट्स वाई डिजाइन थिंकिंग इज डाइवर्जेंट थिंकिंग. डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स यू शुड हैव ऑफ थिंकिंग. क्लियर? अब हारने पे ताली लगा दो. Prime motivators in a life. In a life, many kind of motivators are there. What are these? When you are doing a business, then why you do? आप कोई काम करते हो, क्यों करते हो? You are studying, क्यों कर रहे हो study? Because of fear. अगर मैंने पढ़ाई नहीं की तब क्या होगा? I had also done this study like that. I was medical student earlier. कि अगर प्लस टू पास नहीं की, फिजिक्स केमिस्ट्री पास नहीं की तो क्या होगा? पेरेंट्स का सोचेंगे, उनका पैसा लगा. होता है आपके साथ? वी स्टडी बिकॉज ऑफ द फियर. बिजनेस मैन डू द बिजनेस बिकॉज ऑफ द फियर. डर की वजह से. इफ आई डोंट देन वट विल हैपन. अगर मैं पास नहीं हुआ पेरेंट्स का पैसा बर्बाद हो जाएगा. वट अदर पीपल विल थिंक? वर्मा जी साथ वाले क्या सोचेंगे? फूफा जी क्या सोचेंगे? मामा जी क्या सोचेंगे? दैट थिंकिंग इज देयर. सोसाइटी विल थिंक. दैट काइंड ऑफ इन्फ्लुएंस इज देयर. सो वी वर्क बिकॉज ऑफ द फियर. व्हेन यू स्टार्ट योर बिजनेस, बिजनेस चल पड़ा, ये एंटरप्रेन्योर की बात हो रही है. व्हेन ए पर्सन इज डूइंग द बिजनेस, He has entered into the business and he starts gaining profit. He work more and more because of the greed, lalach ki wajah se. He is gaining profit. He want more and more. He has indulged himself into the process of working hard. When you are working hard, you become duty bound. The owner of the organization is very much duty bound. He is struggling. He is doing laborious work. He thought that I have 200 employees. For those 200 employees, I have to work hard because 200 persons ka ghar meri wajah se chal raha hai. Wo mere employee hain. He is very much duty bound, and he is not doing innovative things also. Then he realized that I should when he had started the business, तो उसने कहाँ से शुरू किया था? When a businessman after doing BTech, what you want to do? आप क्या करना चाहते हो? After doing BTech, what you want to become? You want to become entrepreneur or employee? Entrepreneur, what kind of business you want to do? You want to start a business because you want to start a business. आपको प्यार है तभी कर रहे हो या पैशन है? प्यार है. He loves a business which he want to do. Love or passion is the same thing. The businessman had started with love. Business start किया businessman ने love से और passion से. पहुंच गए greed पे. Then become fearful. Then he become duty bound. So where we are proceeding ahead, we should do self introspection. There is a need. If you can achieve all the things, if you have passion or love for you. Clear? If you are passionate to achieve something, you can achieve. Michael Phelps had won 10 gold medals in Olympics because of the passion. He was working passionately. He was swimming or doing practice passionately for 8 hours a day. एक आधा घंटा पानी में डालो, क्या होता है स्किन का? Continuously he was exercising for 8 hours a day for 4 years at regular he was doing.
continuously he was doing. Then history of design thinking. Of design thinking, what is that? Design thinking is a concept which is given by Herbert Simon. Herbert Simon is the same person who had given the concept of artificial intelligence. In 1956, he had invented artificial intelligence, and in 1990, he got Nobel Prize for economics. Herbert Simon. So, why we study design thinking? Design thinking has been described in new education policy of Government of India 2020. That everything is a designed thing. This product is designed, this is also designed. Earlier times, we were designing the products, pen, books, buildings. After that, in second phase, we were designing the services. Services. Now, we have reached to designing the experiences. If you have good experience from Swiggy, then you will rebuy that product. You will take service from Swiggy or Zomato if your experience is good. You see, you want to feel the delightness beyond satisfaction. Is there any difference between satisfaction and delightness? Kya hai? You are satisfied from the product. It has fulfilled your desire. And what is delightness? It means you become so will survive in the future upon, will have to work upon experience management. That's why design thinking came into picture. Then increase in degree of ambiguity. We don't know what will happen in future. Why? Because some wicked problems are there. Wicked, W-I-C-K-E-D, wicked problems are there. Which are wicked problems? Wicked problems are those problems whose casualty we don't know. Uska karan hume pata nahi hai. Reason of Ukraine-Russia war we don't know. अभी एक और हमास के साथ चल रही है इसराइल, उसका रीजन मैडम बताइए क्या है? यू नो बिकॉज ऑफ टेररिस्ट अटैक्स. वो पुरानी हिस्ट्री है कई सालों की, ज्योग्राफिक. सो मैनी प्रॉब्लम्स आर देयर. एग्जैक्ट प्रॉब्लम वी डोंट नो. प्रॉब्लम ऑफ इनइक्वालिटी इन इंडिया वी नो. कोई इसका रीजन, मैनी रीजन आर देयर, बट एग्जैक्ट रीजन वी डोंट नो. सो हियर डिजाइन थिंकिंग विल कम इन टू पिक्चर. पॉल्यूशन प्रॉब्लम, हु इज रिस्पॉन्सिबल? फार्मर्स बोल रहे हैं वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल. दशहरा में रावण को जलाया इसलिए हो रही है पॉल्यूशन. नो वन इज टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी. पॉल्यूशन, इक्वालिटी, दीज आर ऑल द विकेड प्रॉब्लम्स हुज कैजुअलिटी वी डोंट नो. दैट्स व्हाई डिजाइन थिंकिंग विल प्ले वाइटल रोल इन सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स. देन बाउंड्रीज आर गेटिंग ब्लर बिटवीन B2B एंड B2C. नाउ वी हैव, I will tell you the definition of design thinking. It is B2H. Design thinking is a human-centered approach. You are student, then we, for students we say this is a student-centric approach. What you want, we should devise. We as a teachers should prepare syllabus according to your preferences. What you want? There should be a match between industry and academia. Academia and industry interface should be there. जो आपको पढ़ाया जाता है वही आगे उसी direction में आपको job मिले. अब हो कह रहा है B.Tech student who has done his degree in CSE and he is working on civil. Civil का काम कर रहा है वो. Civil वाला ECE में जा रहा है. होता है ऐसे? आप अपने brother से पूछोगे या sister जो elder होते हैं ना. So that thing is there. Where we are moving. So there is need to self introspect in ourselves as teachers, for teachers as well as for students. Then this is the VUCA word. VUCA is a term which is devised in 1987. What is VUCA? The environment is volatile. It is changing day by day. Drastic changes are taking place. Because of COVID, what had happened? Many companies had gone, new companies have come, new entrepreneurs are coming, uncertainty is there, complex market is very much complex, ambiguity is there. So where we are moving? Principles of design thinking.
So design thinking is not about design, it is about thinking, how you think, how you apply your thinking process. In our studies, मैंने भी पढ़ाई की है, आप भी कर रहे हो. Nobody had taught us how to think. How to think? सिर्फ क्रैमिंग करवाई गई है, रट्टाफिकेशन, एंड यू गिव योर एग्जामिनेशन, और आप बीटेक करने के बाद आफ्टर वन ईयर यू विल फॉरगेट योर ऑल कॉन्सेप्ट्स. जो टेक्निकल एजुकेशन है वो एक साल में भूल जाओगे, जो बीए करता है वो चार साल लगते हैं उसको भूलने में. एंड यू विल स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच व्हेन यू स्टार्ट योर जॉब और यू स्टार्ट योर बिजनेस. सो वी आर फॉरगेटिंग. आप लाइफ में आपने या मैंने पाइथागोरस थ्योरम पढ़ी है, उसकी एप्लीकेबिलिटी हुई है लाइफ में आपकी? कभी भी नहीं हुई. सो वेयर वी देयर इज अ नीड टू स्टडी वेयर वी आर गोइंग, इन विच डायरेक्शन वी आर मूविंग, बिकॉज ऑफ मैनी डिसरप्शंस आर टेकिंग प्लेस, चेंजेस आर टेकिंग प्लेस. So we should spend more time in understanding the problem. We should observe alternate. This is pen. आप सभी के पास pen है. You will tell me 5 uses of this pen beyond writing. बताइए. 3 मिनट की एक्सरसाइज है. 3 मिनट में आप बताओगे. हाँ जी, pen आपके पास है, ये लीजिए pen. Pen पकड़िए. Stand up. Tell me uses. ऑफ पेन. 3 मिनट की एक्सरसाइज है. यूजेज ऑफ पेन. स्टाइल बियॉन्ड राइटिंग, वो पता है मेरे को, लिखा जाता है. यस. पास इट. यस. राइटिंग तो पता है मेरे को, बियॉन्ड राइटिंग ही डोंट नो. नेक्स्ट. यस. पेन के यूजेस बिफोर बियॉन्ड राइटिंग. हाँ जी, ये बच्चे बताएंगे. स्केचिंग, वो तो लिखना हो गया. जेंटलमैन, ऐसे ऐसे. आई फील गुड. ओके. प्रेस्टीज, लुक्स गुड. पर्सनल, सूट्स टू माय पर्सनालिटी. अगर पार्कर का पेन है तो ज़्यादा अच्छा है. नेक्स्ट. यस. यू डोंट वांट टू टेल, पता नहीं. यस. Yes. Standard and tell. Pardon? Tool. Yes. Next. Asset. Yes. Next. Yes. बताइए. 1 minute is remaining. नहीं बताना चाहते. हाँ जी. Next. You don't know, पीछे दीजिए. Yes. Uses of pen. This illustrates that how much creative we are. कि instant idea कैसे आते हैं. आपके mind में idea आता है जब आपके पीछे कुत्ता पड़ गया और आप क्या करोगे? एक वो दीवार है 6 फुट की, वो भी क्रॉस कर जाओगे? नहीं करोगे तो उसको काटने दोगे? क्या करोगे? चप्पल मारो, चप्पल नहीं है. क्या करोगे? भागना पड़ेगा. क्रॉस भी कर जाओगे? यस. इचिंग, इचिंग के लिए यूज कर सकते हो. यू वांट टू टेल, ओके. सम क्रिएटिव एक्टिविटी यू कैन डू. आई वॉज ट्रैवलिंग इन द ट्रेन, और ट्रेन का पंखा होता है तो वो ऑन करता था, इससे चलता था ना जो रुका हुआ था. सो मैनी यूजेस. सो दिस इज द एक्सरसाइज ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग. सो इंस्टेंट थिंकिंग इज इसेंशियल. जितना अपने माइंड को सुस्त रखोगे उतनी क्रेनियल नर्व्स डिवेलप नहीं होंगी. सलमान खान, सलमान खान 6 ऐब होता है, पैक, सिक्स पैक बॉडी, सिक्स पैक एब्स. और किसके हैं? शाहरुख खान के भी हैं. ओके. सब. एंड हाउ ये इनको मिले हैं? ये जो 6 पैक एब्स हैं ये उनको मम्मी से मिले हैं, जन्म से ही मिल गए जब बच्चे थे, ये मदर की देन है. कैसे हुआ? एक्सरसाइज. दे हैड गॉन टू द जिम, दे हैड डन एक्सरसाइजेस. विद एक्सरसाइज दे हैड डेवलप्ड दिस 6 pack app. So this is our duty to develop our cranial nerves.
जो दिमाग की नसें हैं. यू शुड वर्क मोर अपॉन योर थिंकिंग पैटर्न्स. देर इज ए नीड टू चेंज योर थिंकिंग पैटर्न्स. आप उसी सिस्टम पे चल रहे हो, दैट्स वाई आपको हीर रांझा लवर्स ही लगे. कुछ और अल्टरनेटिव हमने सोचा ही नहीं. सो देर इज ए नीड टू डाइवर्ज सेल्फ. क्योंकि कंपनी में आप जाओगे, कंपनी विल टेल यू, गिव मी दिस इज द प्रॉब्लम, गिव मी द सोल्यूशन. जो सोल्यूशन देगा उसको नौकरी मिलेगी, और जो सोल्यूशन देता ही रहेगा उसकी नौकरी चलती रहेगी. सिंपल प्रोसेसेस ऑपरेशन की जॉब नहीं है, वो तो रोबोटिक्स एआई सारे आ गए. बट इनोवेटिव थिंग्स यू कैन डू. अच्छा, आप मोर इनोवेटिव होंगे या रोबोट्स होगा? हम होंगे, तब आपकी सर्वाइवल रहेगी. अगर रोबोट्स ने आपको ओवरकम कर लिया तो यू डोंट हैव एनी एग्जिस्टेंस, तो नौकरी भी चली जाएगी. सो स्कोप ऑफ स्किल्स विल बी अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2030 स्किल्स विच आर रिक्वायर्ड. क्रिटिकल थिंकिंग इज रिक्वायर्ड, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, लीडरशिप स्किल्स, दीज आर द स्किल्स हुज प्रॉस्पेक्ट्स विल बी देयर. आप जो डिग्री पढ़ रहे हो इसकी वैल्यू 10 साल बाद रहे ना रहे ये कोई नहीं जानता. बट क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, डिसीजन मेकिंग स्किल्स, उसकी डिमांड रहेगी ही रहेगी. क्लियर? नेक्स्ट, ये काफ़ी एक्टिविटीज हैं दैट वी विल नॉट डू. कोई बॉल, कोई फिगर, डोरेमोन बना लो. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. पानी बोल बाहर बोल 20, 21, 22, 23, 24, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Clap over yourself. Have you taken the signature? Yes, sir. After doing this activity, how you are feeling? How you are feeling? She is excited. Okay, how you are feeling? Imaginative. Yes. Any kind of feeling you have? No feeling. Okay. Yes. Any kind of feeling? What was the learning? Learning? Koi hui hai? It has helped you in understanding other one. जो साथ में बैठे हैं उनको understand किया आपने. So you have become more empathetic with that person. Some sort of affiliation has developed. कोई दोस्ती बढ़ेगी. आप जब बाद में मिलोगे तो हंस के मिलोगे एक दूसरे से. If you are from different classes. So whatever you do, it has a significance. So give clapping for yourself. Steve Jobs, Apple, CEO of Apple. Now he is no more. Steve Jobs has a story. Steve Jobs has given 14-minute speech in Stanford.
University. So what it illustrates, Steve Jobs was a son of unmarried lady. Unki mother ki shaadi nahi hui thi. And her mother was interested in giving his son, Steve Jobs, to adopt for adoption. So that someone can adopt Steve Jobs. So she searched for the husband and wife. And she had a condition that jo uske future parents honge, they should be well educated. They should teach my son, Steve Jobs. So these parents had adopted, written work was over, and when they had spent money upon Steve Jobs for education, and in Reed College he had taken the education, he has taken the admission. Jaise aap padh rahe ho formal education, he had adopted a, he was admitted in a course when he was 17 year old. After 6 months he felt that it is not my cup of tea, he left the course. जैसे आप बीटेक कर रहे हो आप छोड़ दो 6 महीने बाद. सो ही हैड लेफ्ट द कोर्स एंड आफ्टर 3-4 मंथ्स ही हैड ज्वाइंड कैलीग्राफी इन द सेम रीड कॉलेज. कैलीग्राफी क्या होता है कि पिक्चर स्केचेस बनाते हैं, राइटिंग करते हो, क्रिएटिव राइटिंग, और फिगर्स बनाते हो आप, एंड दोज फिगर्स फोटोज आर पेस्टेड ऑन द कैंपस. सो राइटिंग स्किल्स, क्रिएटिव राइटिंग. सो he adopted that course. So that diploma type course he had done. Then this calligraphy technique was used in developing Mac 1 computer. The font size or the distances between fonts, it was, this calligraphy technique was used in developing that Mac computer, and that was taken by Windows. Agar if Steve Jobs had taken the formal education, then he would not have created Mac 1 computer. Because of calligraphy course, he had created Mac 1 computer. And rest is the history. तभी आप use कर रहे हो Apple का जो font size है, जो Apple का phone है उसके जो font है, that is also designed कि आपको जो fingertip का size है वो भी देखा जाता है कितना बड़ा है. तो उसकी रिसर्च हुई है. इट मीन्स जो भी आपकी लाइफ में होता है दैट इज़ फॉर गुड. आप सोचोगे अगर मैं सोचता हूँ मेरी जॉब चली गई है ना सपोज, तो बाद में मिल गई अच्छी अच्छी जॉब हो गई, कोई बिजनेस कर लिया, ठीक है, दैट इज़ फॉर गुड. आपका बिजनेस नहीं चला, बाद में वही चीज़ें आपको अच्छा लगता है कि अच्छे के लिए होती है, कि दैट भगवान जो करता है वो अच्छे के लिए करता है. उससे क्या निकलता है, ये डेफिनेशन है. इट मीन्स दिस इज द यूनिवर्स. इन द यूनिवर्स मैनी एक्सपीरियंसिस आर देयर. एक्सपीरियंसिस आर इन द शेप ऑफ डॉट्स. दिस इज द कंसेप्ट ऑफ कनेक्टिंग द डॉट्स बाय लुकिंग बैकवर्ड्स एंड मूविंग फॉरवर्ड. जब आप फॉरवर्ड मूव कर रहे हो तब लुकिंग बैकवर्ड जो होता है, वेन यू विल लुक बैकवर्ड वट यू हैड डन अर्लियर, दैट विल प्ले वाइटल रोल इन प्रोसीडिंग अहेड फॉर योर सेल्फ. जब मैं लेक्चर दे रहा हूं आपको, आई हैड गिवन लेक्चर्स इन यूनिवर्सिटीज ऑल्सो, एंड आई हैड स्टार्टेड विद माई दिस थिंग, दिस सेशंस, दिस काइंड ऑफ सेशंस विद स्मॉल किड्स. मैंने अपने बच्चे को बिठाया कि मेरा लेक्चर सुन ले तो मैं आपको 10 रुपये दूंगा. वो एक ही था, मैं था और वो था, तो उसने, उसको मैंने 10 रुपीज़ दिए, मैं अकेला था, ठीक है. तो ऐसे मैंने शुरुआत की, फिर धीरे धीरे स्कूल्स में, फिर कॉलेजेस में, फिर यूनिवर्सिटीज़ में. सो दैट इट मीन्स व्हाट आई हैड डन. एंड इन माय चाइल्डहुड आई वाज रीडिंग न्यूज़पेपर. बच्चे पढ़ते नहीं असेंबली में न्यूज़पेपर. सो दैट फियर आई हैड रिमूव्ड बाय रीडिंग. सो यू शुड डू द वर्क कंटिन्यूसली. परसिस्टेंस इज रिक्वायर्ड. लगे रहो, राइट. सो डू कंसिस्टेंट एफर्ट्स. जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है इन फ्यूचर, दैट इज कनेक्ट. अगर वो फॉर्मल एजुकेशन में चले जाते तो आपको आज ये कंप्यूटर ना मिलता. बिकॉज ऑफ हिज कैलीग्राफी स्किल्स वी आर यूजिंग. सो क्रिएटिविटी जस्ट कनेक्टिंग द थिंग्स. यू कैन, दिस इज द कंसेप्ट ऑफ कोलेबोरेशन ऑल्सो. अलोन यू कांट डू द थिंग्स, वी नीड कोलेबोरेशन ऑफ पीपल.
tips for creative innovation. Hobbies, you should develop some hobbies. We are teachers. We are bound by the rules and regulations. We can't come in the informals. We can't laugh as you can laugh. We can't be creative as you are. आप छोटे बच्चों को एक खिलौना दे दो, उस पर क्या वो इंस्ट्रक्शंस पढ़ता है लिखी? वो खुद अपने आप करके ओपन करेगा बॉक्स, अपने आप जोड़ तोड़ के. ही विल लर्न हाउ टू प्ले दिस टॉय. आपसे नहीं हो पाएगा. अब कई बार मोबाइल होता है, मैं अपने बच्चे को बोलता हूँ ये कमांड आप बता दो, कुछ आ गया वायरस आ गया, सो जो मेरी बेटी है वो ठीक कर देती है. उतनी नॉलेज मेरे को नहीं है. बिकॉज these people, जो kids हैं, they have done work upon, they have done research on the mobile. छोटे बच्चे जो हैं, they are used to, that is experiential learning. जो काम बार बार करोगे उसमें perfection आ जाएगी. And this is the era of specialization. Single thing you do and go ahead in that area. Then rest, success will be yours. Okay. Empathy, sympathy में एग्जाम्पल के बाद डिजाइन थिंकिंग प्रोसेस बता दूंगा. देन वी विल एंड राइट. सो व्हाट इज एम्पथी? नैनो कार आई थी, आपने सुना है नैनो कार वाज देयर. व्हाई नैनो कार वाज नॉट सक्सेसफुल? बिकॉज ऑफ सेफ्टी इश्यूज नंबर वन. रतन टाटा हैड ए पिविटल रोल इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ टाटा नैनो. रतन टाटा वॉज ट्रैवलिंग इन ए कार इन 2009 इन बेंगलोर. ही वॉज इन ए कार एंड ही हैड वॉच्ड ए हजबेंड एंड वाइफ राइडिंग ऑन ए बाइक विद देयर टू किड्स एंड देर वॉज ए रेन एंड ही सिंपथाइज, उनको तरस आया. ही सिंपथाइज विद द हजबेंड एंड वाइफ दैट आई शुड मैन्युफैक्चर ए कार विच शुड बी अफोर्डेबल फॉर लोअर मिडल क्लास इंडियन. So he researched upon the car and he manufactured a car and ultimately this was a great failure. Clear? It means he sympathized. He didn't talk with the consumer. What is your need? He didn't talk with the consumer that there will be a problem of maintenance, number one. Number two, there will be a problem of parking in his house and madam told safety issues can be there and many other issues can be there and prestige also. Jo car, jiske paas car, Tata Nano car hai, uske to rishte bhi nahi hote the. Kiske paas Tata Nano hai? Wo rishta aata tha, wo chala jata tha wapis. Ke usse person ki, that how much rich these people are. To person bolna ke humne to ye car shopping ke liye rakhi hui hai. Our car is Hyundai or because car in Indian system, Indian society, car we have attached with the prestige issue. Clear? So these are the reasons Tata, Ratan Tata had to resign from Tata group of companies. Then Cyrus Misri came. So sympathy is bad. We should empathize. एक और प्रोडक्ट है टाटा का, टाटा एस, जिसको बोलते हैं छोटा हाथी. सुना है? टाटा एस वॉज डिवेलप्ड बाय टाटा एंड दे हैड सर्वेड द ऑटो ड्राइवर्स एंड दिस टाटा एस कैन कैरी 1 टन ऑफ गुड्स. सो माइलेज वॉज देयर, डीजल पे चलता है एंड इट इज नॉट कॉस्टली विद इन द रीच ऑफ ड्राइवर्स और द ट्रेडर्स. जो ट्रांसपोर्टर्स हैं, दे हैड परचेज्ड दिस टाटा एस एंड ऑल बिग बास्केट फ्लिपकार्ट आर यूजिंग टाटा एस फॉर ट्रांसपोर्टिंग द गुड्स. इट मीन्स वी हैव एम्पथाइज्ड विद द कस्टमर व्हाट दे वांट. सिंपथी मीन्स तरस खाना. एम्पथी मीन्स वी आर अंडरस्टैंडिंग द कस्टमर बाय पुटिंग अवरसेल्फ इनटू द शूज ऑफ द कस्टमर. वी हैव स्पेंट टाटा मोटर्स हैड स्पेंट टाटा कमर्शियल व्हीकल्स हैड स्पेंट टाइम विद द ड्राइवर्स ऑटो ड्राइवर ट्रांसपोर्टर्स और ड्राइवर्स फॉर डूइंग द सर्वे दैट व्हाट काइंड ऑफ व्हीकल यू वांट. तो उनकी वो रेंज में है, दैट्स व्हाई दे हैव परचेज्ड एंड टाटा एस इज वेरी मच सक्सेसफुल नाउ. एंड दिस इज द कस्टमर पे तरस नहीं खाना. यू हैव टू अंडरस्टूड द कस्टमर.
then only you can devise, because ultimately who will pay you? Customer. If customer is not satisfied, he will not buy. Once upon a time he will buy, and he will not do repeat purchase from you. You will become failure at that time. Then innovation. What is innovation? Innovation and creativity ka difference hai. Innovation is the idea which has no value. And what is creativity? Creativity is the idea which is both novel and useful. No, creativity is both novel and useful. And innovation is commercialization. Innovation, when your idea is commercialized, I have made a particular product and this is commercialized, usse paisa aa raha hai. That is innovation. And what is creativity? Creativity is a novel idea, new idea, and which is very much useful. And it is not commercialized. ये आपकी आपको 10 आइडिया आ सकते हैं, आपको 20 आ सकते हैं बैठे बैठे. That is only your sense, common sense. So इससे critical thinking develop होगी आपकी, improving innovation. And what is design thinking? It is a systematic innovation approach for solving complex problems. And creative, iterative, practical. ये देख लीजिए, ये भी design thinking की वजह से बनाया हुआ है. देखिए 12 o'clock, 2 p.m., 12 p.m. सीधा आर्किटेक्चर, कि जैसे जैसे सूरज की रोशनी बढ़ती है वैसे डिजाइनिंग की हुई है. दिस इज द श्री पद्मनाभा स्वामी टेम्पल इन त्रिवंतपुरम केरला. दिस इज द मेन, दिस स्नैप यू कैन टेक. लास्ट टू मिनट्स आई विल टेक. सो वी शुड एम्पेथाइज विद द कस्टमर. बाय एम्पेथाइजिंग वी हैव टॉक्ड विद द कस्टमर, जस्ट लाइक टाटा एस. वी हैव आइडेंटिफाइड द प्रॉब्लम ऑफ द कस्टमर. लगेज की प्रॉब्लम है, माइलेज की प्रॉब्लम है, कि लगेज 1 टन आ जाए. कोई ऐसा व्हीकल नहीं है जो 1 टन उसमें आ जाए, ऐसी गाड़ी नहीं बनी, टाटा एस है. सो प्रॉब्लम वाज ट्रांसपोर्टेशन ऑफ 1 टन गुड्स. आइडिएट किया उन्होंने व्हाट काइंड ऑफ अल्टरनेटिव्स कैन बी देयर, तो कम्पैक्ट मॉडल बना दिया फॉर सॉल्विंग वन प्रॉब्लम. एंड दे हैड डिवाइस्ड ए प्रोटोटाइप, एक सैंपल बना दिया, लो कॉस्ट सैंपल टाटा एस हैड डेवलप्ड. जब कमर्शियल लॉन्च से पहले दे हैड डन टेस्ट ड्राइविंग विद 100 ड्राइवर्स. टेस्टिंग के बाद फिर रिजल्ट आ गया पॉजिटिव, देन दे हैड इम्प्लीमेंटेड. एंड दिस इज द नॉट लीनियर प्रोसेस, दिस इज नॉन लीनियर, ये चलता रहेगा. देन वी विल इम्प्लीमेंट, वी विल सेल द प्रोडक्ट, देन अगेन वी विल लिसन द प्रॉब्लम्स ऑफ द कस्टमर्स. फिर दोबारा टेस्टिंग करेंगे प्रोटोटाइप, फिर दोबारा कस्टमर के साथ एम्पेथाइज करेंगे. नीड दोबारा आ सकती है कस्टमर को, बिकॉज न्यू टेक्नोलॉजी हैव चेंज्ड. सो दिस इज द ऑन गोइंग प्रोसेस. ये ऑन गोइंग प्रोसेस सैमसंग कर रहा है, एप्पल इज डूइंग, ओप्पो इज डूइंग, नोकिया ने नहीं किया, दैट्स व्हाई इट हैज गॉन आउट ऑफ द मार्केट. दीज नोकिया पीपल वर वेरी मच कॉन्फिडेंट दैट हमारे तो ओल्ड मोबाइल हैं, इट विल रन इन टू द मार्केट. सेम इज द केस ऑफ ब्लैकबेरी. Till 2007, BlackBerry was the number one product, and they didn't done innovation. They were very much confident that whatever we will produce, it will sell into the market. But Apple came. They had given this iPhone, and that is customer-centric model. Every month, new Apple phones are coming according to the customer preferences. No, 2009 mein launch kiya Apple, jab 7 mein aaya. In 2009, they had launched Excel, Microsoft. कि जो हम सिस्टम पे काम कर सकते हैं माइक्रो एक्सेल का, वर्ड का, सेम वी कैन डू ऑन एप्पल फोन. सो वी शुड कंसंट्रेट अपॉन द कस्टमर. कस्टमर इज इम्पॉर्टेंट, यू आर नॉट इम्पॉर्टेंट, योर आइडिया इज नॉट इम्पॉर्टेंट, कस्टमर इज इम्पॉर्टेंट. सो दीज 5 फेजेस वी कैन डू. सो दिस इज फ्रॉम माई साइड.